नमस्कार। स्वदेशी उपचार में पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम जानते हैं कि बच्चों में रोग प्रतिरोधक क्षमता को कैसे बढ़ाएं। आज का यही विषय है। बदलते मौसम में बच्चे जल्दी बीमार पड़ जाते हैं, जिसके कारण उनका इम्यून सिस्टम कमजोर हो जाता है, जिनके कारण बार बार सर्दी, जुकाम, फ्लू, डाइजेशन प्रॉब्लम और अन्य कई बीमारियों के चपेट में आ जाते हैं। ऐसे में बच्चों में पौष्टिक आहार की ज्यादा जरूरत होती है, जो कि प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाकर बच्चों को बीमारियों से दूर रखा जा सकता है। आज हम आपको ऐसे ही कुछ फूड्स के बारे में बताएंगे जो इम्यून सिस्टम मजबूत करने के साथ साथ बच्चों को बीमारियों से भी सुरक्षित रखेगा। इसमें पहला है आंवला। विटामिन सी, कैल्शियम, आयरन, फास्फोरस, फाइबर और कार्बोहाइड्रेट के गुणों से भरपूर होता है। इससे बच्चों का इम्यून सिस्टम बूस्ट होता है, जिससे उनके शरीर को वायरल इन्फेक्शन से लड़ने में मदद मिलती है। दूसरा है अलसी के बीज। अल्फा लिनोलेनिक एसिड, ओमेगा 3 फैटी एसिड और फाइटोएस्ट्रोजेन से भरपूर होने के कारण इसके सेवन से भी बच्चों की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। रोजाना इसका सेवन करने से बच्चों के शरीर में कई प्रकार के रोगों से लड़ने की शक्ति मिलती है। तीसरा प्रयोग है नींबू। इसमें एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन सी, पोटेशियम और आयरन होता है, जो कि इम्यून सिस्टम को मजबूत करके शरीर को बदलते मौसम में होने वाले जुकाम, सर्दी, खांसी और फ्लू से लड़ने की शक्ति देता है। गाजर में बीटा कैरोटीन होता है, जो बच्चों के इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है। साथ ही इसमें मौजूद पोषक तत्व प्रोटीन की कमी को पूरा करने के साथ मेटाबॉलिज्म को भी ठीक रखते हैं। इसके अलावा ये बच्चों के शरीर को तरोताजा भी रखता है। जामुन दोस्तों, ये हर समय तो नहीं मिलता है, लेकिन यह पाचन क्रिया को दुरुस्त करता है और रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करता है। इसे खाने से बच्चों को पेट से जुड़ी समस्याओं का सामना नहीं करना पड़ता है। अगला है जौ। आप अपने बच्चों के डाइट में जौ से बनी रोटी को शामिल करें। इसमें मौजूद एंटीबैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट गुण उनके शरीर में बीमारियों से लड़ने की शक्ति बढ़ाएंगे। अगला जो है वो चना है। वैसे इम्यून सिस्टम के कमजोर होने का मुख्य कारण है जिंक की कमी। चने के सेवन से शरीर में जिंक की कमी पूरी होती है, जिससे बच्चों के शरीर को बीमारियों से लड़ने की शक्ति मिलती है। अगला प्रयोग है लहसुन। यह शरीर में काफी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट बनाता है, जो बच्चे के सिस्टम को बीमारियों से लड़ने की शक्ति प्रदान करता है। इससे बच्चे सर्दियों में होने वाले फ्लू और वायरल इन्फेक्शन से बचे रहते हैं। दोस्तों, आजकल वायरल इन्फेक्शन पूरे विश्व में चल रहा है। इसके लिए बच्चों को सुबह रोजाना लहसुन कम से कम 1 कली खिलाएं। मशरूम, यह विटामिन डी और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होने के कारण इसका सेवन बच्चों के लिए फायदेमंद है। इससे वह बार बार बीमार नहीं पड़ते और उनकी हड्डियां भी मजबूत होती है। दोस्तों, इन फूड्स को प्रयोग करें और अपने बच्चों को स्वस्थ रखें, उनकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाएं ताकि वह बीमार न पड़े। धन्यवाद।